ऑनलाइन सर्विस से वंचित करना बंद करो, बंद करो, बंद करो। व्यापारियों को ऑनलाइन सर्विस से वंचित करना बंद करो, बंद करो, बंद करो। दमन की राजनीति नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। लूट खसोट की राजनीति नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। केंद्र सरकार, बीजेपी सरकार, जम्मू कश्मीर एडमिनिस्ट्रेशन, जम्मू कश्मीर में 4G इंटरनेट सेवा बहाल करो, बहाल करो, बहाल करो। छात्रों और युवाओं को ऑनलाइन सर्विस से वंचित करना बंद करो, बंद करो, बंद करो। व्यापारियों को ऑनलाइन सर्विस से वंचित करना बंद करो, बंद करो, बंद करो। मीडिया को ऑनलाइन सर्विस से वंचित करना बंद करो, बंद करो, बंद करो। बीजेपी सरकार, केंद्र सरकार, प्रशासन, पैदल पार्टी जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। जम्मू कश्मीर 4G इंटरनेट सेवा बहाल करो, बहाल करो, बहाल करो। छात्रों और युवाओं को लूटना बंद करो, बंद करो, बंद करो। व्यापारियों को लूटना बंद करो, मोबाइल उपभोक्ताओं को लूटना बंद करो, बंद करो, बंद करो। बीजेपी जम्मू कश्मीर में 4G इंटरनेट सेवा बहाल करो, बहाल करो, बहाल करो। छात्रों और युवाओं को ऑनलाइन सर्विस से वंचित रखना बंद करो, बंद करो, बंद करो। व्यापारियों को ऑनलाइन सर्विस से वंचित रखना बंद करो, बंद करो, बंद करो। मीडिया को ऑनलाइन सर्विस से वंचित करना बंद करो, बंद करो, बंद करो। भाजपा सरकार, केंद्र सरकार, जम्मू कश्मीर प्रशासन, जम्मू कश्मीर में 4G इंटरनेट सेवा बहाल करो, बहाल करो, बहाल करो। छात्रों और युवाओं को ऑनलाइन सर्विस से वंचित करना इंटरनेट सेवा बहाल करो, बहाल करो, बहाल करो। जम्मू कश्मीर में 4G इंटरनेट सेवा बहाल करो, बहाल करो, बहाल करो। युवा और छात्रों को ऑनलाइन सर्विस से वंचित करना बंद करो, बंद करो, बंद करो। जम्मू कश्मीर प्रशासन, ऑनलाइन सर्विस से वंचित करना बंद करो, बंद करो, बंद करो। ऑनलाइन सर्विस से वंचित करना बंद करो, बंद करो, बंद करो। लूट खसोट की राजनीति नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। दमन की राजनीति नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। भाजपा सरकार, केंद्र सरकार, करना बंद करो, बंद करो, बंद करो। मीडिया को ऑनलाइन सर्विस से वंचित करना बंद करो, बंद करो। भाजपा मोबाइल उपभोक्ताओं को लूटना बंद करो, बंद करो, बंद करो। पार्टी ने पुतला जलाया है सरकार का, भारतीय जनता पार्टी का, कि 4G को फौरन से पेशतर रिस्टोर किया जाए जम्मू कश्मीर के अंदर। इनफ इज इनफ। अब बहुत हो गया। लोगों के अंदर गुस्सा जो है वो दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है, क्योंकि बहुत ज़्यादा दिक्कतें और परेशानियां यहाँ के तमाम वर्गों को आज महसूस हो रही हैं, चाहे वो विद्यार्थी हैं, चाहे वो नौजवान हैं, चाहे वो ट्रेडर्स हैं, प्रोफेशनल्स हैं या आम नागरिक हैं। न केवल बच्चों की पढ़ाई के ऊपर असर हो रहा है, बल्कि बिजनेस का भी बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। और अब जो डोमिसाइल सर्टिफिकेट ये कहा जाता है कि ऑनलाइन भरे जाएंगे, बहुत सारे तहसील हेडक्वार्टर्स के ऊपर ये सुविधा ही नहीं है। और पुअर कनेक्टिविटी होने की वजह से नौजवानों को डोमिसाइल सर्टिफिकेट तक नहीं मिल पा रहा है, जिसकी वजह से उनको अप्लाई करने में डिफरेंट पोस्ट के लिए या बाहर कहीं अप्लाई करना हो, उसमें बहुत ज़्यादा दिक्कतें आ रही हैं। सरकार के पास इसका कोई भी जवाब नहीं है। ऐसा लगता है कि अपना जो है अथॉरिटी और पोजीशन को डेमोस्ट्रेट करने के लिए लोगों को दबाने की और दमन की राजनीति भारतीय जनता पार्टी द्वारा की जा रही है। ये सरासर गलत है। और साथ ही साथ हम ये कहना चाहते हैं कि जो सेवाएं हमें 2G की दी जा रही हैं और चार्जेस जो हैं वो 4G के लिए जा रहे हैं, ये उपभोक्ताओं की एक बहुत बड़ी लूट है। और ऐसा लगता है कि ये मिली भगत से जो है इसको अंजाम दिया जा रहा है, वरना 2G सेवाएं देकर 4G के पैसे आप किस तरीके से ले सकते हैं, इसके लिए प्रशासन ने अभी तक कोई जवाब नहीं दिया है। 1 साल से तकरीबन जो है ये सेवाएं जो है वो बंद की गई हैं और अनगिनत परेशानियों का सामना यहाँ के लोगों को आ रहा है। नरेंद्र मोदी जी, आप बड़े बड़े नारे देते हैं, नया भारत की बात आप करते हैं, डिजिटल इंडिया की बात करते हैं। ये होता है डिजिटल इंडिया कि आपने जो सेवाएं पूरे हिंदुस्तान में मुहैया हैं, जम्मू कश्मीर के लोगों को उनसे वंचित कर दिया आपने। ये सरासर ज्यादती है और इसका कड़ा विरोध पैंथर्स पार्टी करती है। और इस आंदोलन को उग्र रूप जो है वो लेना है। आने वाले वक्त में हम तमाम नौजवानों से, विद्यार्थियों से अपील करना चाहते हैं कि एकजुट हो जाइए, इकट्ठा हो जाइए और मिलकर चलिए, ताकि हम ये ज़्यादती जो हम पे हो रही है, ये जुल्म जो हम पे हो रहा है और जिस तरीके से लूट हो रही है उपभोक्ताओं की इन मोबाइल कंपनीज को द्वारा, इसको पूरे तरीके से एक्सपोज किया जा सके और 4G कनेक्टिविटी को जल्द से जल्द जो है जम्मू कश्मीर के अंदर बहाल किया जाए।